नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल कार पॉइंट हिंदी के एक और नई वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त गिरीश। दोस्तों, अगर आप इस बात से परेशान हैं कि आपकी गाड़ी जब ख़राब रास्तों पे चलती है तो केबिन में कहीं ना कहीं से कोई ना कोई आवाज़ आती है, जैसे कि डोर पैनल से आवाज़ आती है, डैशबोर्ड से आवाज़ आती है, तो इसका जो है मैं आपको एक परमानेंट सोल्यूशन बताने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों सबसे मेन जो चीज़ है वो ये है कि आपको पहले डायग्नोस करना पड़ेगा कि आवाज़ किस चीज़ की है। जैसा कि आपको पिछले वीडियो में बताया था कि हमारी गाड़ी का जो डोर पैनल है, ये वाला, ये जो है खोला गया था कंपनी की तरफ से, तो उसके बाद इसमें साउंड आ रहा था। तो वो साउंड किस चीज़ का था वो मैंने वीडियो में बताया था, उसका सोल्यूशन भी बताया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में उसका लिंक दे रहा हूँ, तो वो वीडियो देख लीजिए। उसमें ये जो लॉक है, इसका जो वायर होता है उसमें साउंड आ रहा था, तो हमने 3M का टेप लगा के उसको सही कर दिया था, फोम लगा के सही कर दिया था। तो यहाँ पर जो है दोस्तों, मैंने एक वीडियो में ये भी बताया था कि हमारी गाड़ी का जो डैशबोर्ड का ये वाला एरिया होता है ये, और ये जो पैनल होता है, तो इसका जो पैनल का जो गैप होता है वो समय के साथ साथ बढ़ जाता है, या इसके जो लॉक होते हैं वो लूज हो जाते हैं, इस वजह से ये आवाज़ करने लगा। तो मैं भी आपको आवाज़ सुनाता हूँ। पहले इंजन ऑफ कर लेता हूँ, चूँकि गर्मी ज़्यादा है तो मैंने AC को ऑन कर रखा था। तो अभी मैंने इंजन ऑफ कर दिया। आप देखिए, जब हमारी गाड़ी ख़राब रास्तों में चलती है तो ये दोनों पार्ट आपस में टकराते हैं, या फिर इसके अंदर का जो लॉक है वो लूज होने के कारण आवाज़ करता है। तो ये जो चीज़ थी ना दोस्तों, मेरी गाड़ी के इस तरफ ज़्यादा थी, यहाँ पर जो है बहुत आवाज़ आती थी, लेकिन अभी कोई भी आवाज़ नहीं है। और चलाते समय गाड़ी में भी कोई आवाज़ नहीं आती ख़राब रास्तों में जब मैं ड्राइव करता हूँ। तो ऐसा क्या किया मैंने दोस्तों, जो ये आवाज़ गायब हो गई। और इस तरफ जो है मैंने कुछ चीज़ लगा रखी है, इस तरफ की अभी निकाली है आपको बताने के लिए। मैंने सोचा आपको बताया जाए, फिर लगा के भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है दोस्तों, मैंने एक फोम जो है वो यहाँ पर फंसाई है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे गौर से तो आपको दिख रही होगी, यहाँ पर एक फोम का टुकड़ा बारीक सा फंसा हुआ है। और ये जो फोम है आप इजीली जो है कहीं से भी ले सकते हैं, और ये बिल्कुल दिख भी नहीं रही है। तो जो पार्ट होते हैं इसमें आपस में रगड़ खाने की वजह से, या फिर जो लॉक होते हैं वो लूज होने की वजह से पैनल हिलता है, जिससे आवाज़ आती है। तो यहाँ पर जो है इस तरह की फोम का यूज़ किया है मैंने, आप देख पा रहे होंगे। तो ये जो फोम है दोस्तों, आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाएगी। थोड़ी सी मैं ब्राइटनेस बढ़ा लेता हूँ। तो इस फोम को जो है मैंने फंसा रखा, और इसको फंसाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो ये फोम जो थी ना, वो डैशबोर्ड की जो पॉलिश आई थी सीवा की, उसके साथ आई थी, तो मैंने यूज कर ली क्योंकि मेरे पास एक्स्ट्रा पड़ी हुई थी। तो मैंने इसको इस तरह से लंबा काटा, और इस तरह का जो फोम का टुकड़ा है मैंने कई जगह लगाया जहाँ पर दो पार्ट आपस में जुड़ रहे होते हैं, या रगड़ खाने के चांसेस होते हैं, या फिर लोग लूज हो गए होते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से मैंने इसको फिट किया। यहाँ का जो गैप है, मैं थोड़ा सा कैमरा सेट करता हूँ और अब आपको दिखाता हूँ। तो जो गैप है इसमें इसको फंसाना है। आप सोच रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा मोटा फॉर्म है तो कैसा फंसेगा, बहुत ही इजीली फंस जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह से आपको फंसाना है इसको, और धीरे धीरे उंगली की सहायता से इसको पूरा अंदर कर देना है। अंदर से मतलब ये नहीं है कि पूरा ही अंदर कर दें, दोनों जो पैनल हैं उसके बीच का जो गैप है उसके बीच में फंसा देना है आपको अच्छे से। तो देखिए, तो ये दिखने में भी जो है बेकार नहीं लग रहा है। और अभी मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ, देखिए कोई साउंड नहीं आ रहा। और ये जो पार्ट है दोनों आपस में जब रगड़ते हैं या टकराते हैं खराब रास्ते पर तो बहुत ज़्यादा आवाज़ करते हैं। तो अभी मैं जब गाड़ी को चलाता हूँ तो काफ़ी कम जो है आवाज़ आती है। और मैं AC को स्टार्ट करता हूँ क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर जो है मैंने आपको दिखाया किस तरह से जो है इसको आप लगा के जो नॉइज़ है, जो रैटलिंग नॉइज़ है, उसको दूर कर सकते हैं। और मेरी गाड़ी का जो डोर पैनल था ये वाला, इसमें भी नॉइज़ थी, तो उसको भी मैंने ठीक किया था। काफ़ी इजीली जो है मैंने ठीक कर लिया था इसको खोल के दिखाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो जैसा कि मैंने कहा कि आई बटन में लिंक दिया है, आप देखिए, और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे रहा हूँ। तो अगर आपकी गाड़ी का डैशबोर्ड में से आवाज़ आती है तो आप एक बार इस चीज़ को ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर गाड़ियों के इन पैनल से ही आवाज़ आती है, क्योंकि इसके अंदर लॉक जो होते हैं वो समय के साथ साथ लूज हो जाते हैं गर्मी के कारण और रगड़ खाने के कारण। तो इस वजह से जो है यहाँ से आवाज़ आती है। तो इस तरह का फोम आप मार्केट से लेके लगा सकते हैं, जिससे जो है ये नॉइज़ गायब हो जाएगी। तो मैंने सोचा आपको ही बताया जाए, क्योंकि इसको जो है मैं 2 महीने से यूज कर रहा हूँ, और अचानक से मेरे दिमाग में ये चीज़ आई कि आपको ही बताई जाए। क्योंकि बहुत सारे मित्र कह रहे थे कि डैशबोर्ड के इस पार्ट से आवाज़ आ रही है, डैशबोर्ड से आवाज़ आ रही है। और ये जो चीज़ है ना दोस्तों, 2-3 जगह कर रखी है मैंने, जिससे जो है ये नॉइज़ पूरी गायब हो गई है। केबिन एकदम साइलेंट है। अभी जो है रियर से नॉइज़ आती है, और रियर से नॉइज़ आने का जो रीज़न है वो जो मेरी पार्सल ट्रे देख रहे हैं ना आप, वो हिलती है थोड़ी सी, उसकी आवाज़ है। बाकी कोई भी नॉइज़ नहीं है, किसी भी पैनल से नॉइज़ नहीं है। डोर के पैनल हो, चाहे डैशबोर्ड का कोई पैनल हो, या फिर क्वार्टर पैनल का कोई पैनल हो,
किसी भी तरह की कोई नॉइज़ नहीं है गाड़ी में। और जैसा कि मैंने कुछ समय पहले आपको वीडियो में बताया था कि जो नॉइज़ का कारण है वो आपकी गाड़ी के जो टायर होते हैं वो हार्ड हो जाते हैं समय के साथ साथ। तो दचके में वो इतने अच्छे से सस्पेंशन का काम नहीं कर पाते, क्योंकि नए जो टायर होते हैं वो काफ़ी सॉफ्ट होने के कारण जो दचके होते हैं उनको आसानी से सोख लेते हैं, गाड़ी के अंदर तक नहीं आने देते, और साथ में जो गाड़ी के सस्पेंशन है उन पर भी ज़्यादा लोड नहीं पड़ता। तो उम्मीद है ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपकी गाड़ी के किसी पैनल से आवाज़ आ रही है तो इस तरह का फोम का जो वो टुकड़ा है वो दो पैनल के बीच में फंसा सकते हैं, या किसी 3M टेप के सहायता से चिपका सकते हैं, जिससे जो है आवाज़ गायब हो जाएगी। उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।